सौंधी सुगंध कविता। इस कविता की कवि डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा। परिचय। इनका जन्म 1949 एटा उत्तर प्रदेश में हुआ। डॉक्टर कृपाशंकर शर्मा अचूक जी हिंदी साहित्य के विविध विविधता में लिखते रहे। अपने गीत, गज़ल, कविताएं, दोहे एवं समीक्षाएं उन्होंने लिखी हुई है। इनके साथ ही साथ अपने बाल गीत तथा बाल कहानियाँ भी उल्लेखनीय लेखन उन्होंने किया हुआ है। प्रमुख कृतियों में फिर भी कहना शेष रह गया, नदी उफान भरे गीत संग्रह, गीत खुशी के गाओ तुम, बाल गीत संग्रह आदि उनका प्रसिद्ध है। सौंधी सुगंध कविता गाता हूँ। सौंधी सी सुगंध माटी से बोली, बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। चारों ओर हरी हुई हरियाली कहे मयूरा, सदियों का जो सपना है हो जाए पूरा। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। मस्त पवन ने अब खोली है अपनी झोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। सागर का जो था मंसूबा सफल हो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं खो गया। धरती ने श्रृंगार किया फिर माथे रोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। पावस का मधुमास आश विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। सदा सदा से चलती आई हंसी ठिठोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। सौंधी सुगंध कविता में वर्षा ऋतु में जो बादल बरस गए और धरती की प्यास बुझा दी है, प्रकृति में नई जान उन धरती में बारिश की वजह से पैदा हुई है। इस ऋतु में वनस्पति यानी नबातात एवं पेड़ पौधे इनमें निखार आ गई यानी चमक आ जाती है। पृथ्वी यानी ज़मीन हरी भरी हो जाती है। लगता है जैसे वह सज धज कर उसने श्रृंगार किया है, श्रृंगार यानी सजावट की है। प्रस्तुत कविता में वर्षा ऋतु में जो प्रकृति होने वाले बदलाव का सुंदर वर्णन इस सौंधी सुगंध कविता में प्रस्तुत गीत में कवि ने वर्षा ऋतु का वर्णन किया हुआ है। वर्षा में प्रकृति के विविध रूपों में जो बदलाव होता है, जैसा पेड़ पौधों में, नदी तालाबों में आदि में होने वाले परिवर्तन बदलाव का एक जिंदा सजीव यानी जिंदा एक एवं मनोहरी वर्णन इस कविता में कवि ने किया हुआ है। सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली, बादल बरस गया धरती ने आंखें खोली। इस वर्षा ऋतु में जो बारिश बरसती है और बरसने के बाद में मिट्टी में से जो सौंधी सौंधी सी सुगंध आ रही है, कवि कहते हैं ये सौंधी सुगंध मिट्टी से कहती है कि देखो बादल बरस गया है। अब धरती ने मगन होकर दृश्य को देखने के लिए अपनी आंखें खोल दी है। चारों ओर हरियाली कहे मयूरा, सदियों का जो सपना हो जाए पूरा। एक यहाँ पर नहीं अकेला होगी टोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। पानी बरस गया, धरती हरी भरी हो गई है और मोर कहता है मेरा सदियों से जो सपना चला रहा था, मैं आनंद मनाने के लिए मस्ती से नृत्य करने का उसका सपना वर्षा काल में पूरा हो जाएगा। अब वो अकेला नहीं है, उसके साथ में टोली है और वो यहाँ जुटे गई वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सुगंध माटी से बोल रही है। बाग बगीचे ताल तलैया सब मुस्काए, झूम झूम कर मस्ती में तरु गीत सुनाए। मस्त पवन ने अब आँख खोली है अपनी झोली, सौंधी सौंधी सुगंध माटी से बोली। वर्षा ऋतु में चारों ओर आनंद प्रसार हो गया है। वर्षा की फुहारे से बाग बगीचे एक प्रफुल्लित हो गए, खुश हो गए। तालाब और छोटी छोटी तलैया, पानी, नदियाँ लबालब भरकर प्रसन्न खुश हो गई है। बगीचे के वृक्ष हवा के झकोरे मस्ती में
भरे हवा गुनगुनाते गाते हुए लगते हैं। हवा मस्ती में आकर अपनी दिल खोलकर बह रही है। वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सी सुगंध मिट्टी से बात कर रही है। सागर का जो था मनसूबा सफल हो गया, खुशियों की दुनिया में आकर स्वयं को खो गया। धरती ने श्रृंगार किया, माथे रोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। पृथ्वी का जो जल है सींचकर हरा भरा करने का समुद्र का जो सोच है, ख्याल है, वर्षा की झड़ियों में सफल हो गया है। समुद्र इतना खुश हुआ है, प्रसन्न हो गया है कि वो अपने आप को ये भूल गया है कि वर्षा ऋतु में चारों ओर हरियाली फैल गई है, जिससे ऐसा लगता है कि जैसे धरती ने श्रृंगार किया है, धरती सज धज गई है और उसके माथे पर रंग बिरंगी वनस्पति यानी नबातात रोली शोभा दे रही है। वो रंगीन दिखाई दे रही है। हल्दी चूने का चूर्ण से भरा ऐसे दिखाई दे रही है। पावस का मधुमास आस विश्वास बढ़ाता, नतमस्तक होकर अचूक पद पुष्प चढ़ाता। सदा सदा से चलती आई हंसी टिटोली, सौंधी सौंधी सी सुगंध माटी से बोली। कवि कहते हैं कि वर्षा ऋतु जो बारिश का मौसम है, वसंत ऋतु का काल समस्त प्राणियों में जो है विश्वास भावना की विकास करता है। ऐसा लगता है जैसे वर्षा ऋतु श्रद्धा से सिर झुकाकर पृथ्वी यानी जमीन पर माता के चरणों पर वर्षा का जल रूपी पुष्प अर्पित करता है, अर्पण करता है। यह प्रथा युगों युगों से इसी तरह हंसी खुशी से चलती आई है। वर्षा ऋतु में सौंधी सौंधी सी सुगंध मिट्टी से ये बात कहती है। इस कविता में आए हुए समानार्थी शब्द सौंधी यानी सुगंधित, जैसा तपी ज़मीन पर मिट्टी से पानी गिरने के बाद आई हुई उठी हुई एक गंध, खुशबू, जैसा धरती यानी ज़मीन आँखें खोलना यानी जागृत होना, ऐसा बताया हुआ है। चारों ओर अभी मयूर यानी मोर, सदियों से जो यहाँ पर सपना यानी ख्वाब, टोली यानी झुंड, माटी यानी मट्टी, बाग, ताल तलैया, छोटे तालाब, नदियाँ, मुस्कुराना, तरु यानी पेड़, पवन यानी हवा, और मनसूबा यानी सोच, ख्याल, विचार, धरती यानी ज़मीन, श्रृंगार यानी सजावट, रोली यानी इसमें बताया हुआ है कि हल्दी चूने का चूर्ण, जैसा रात भर हल्दी के चूने का पानी भिगो कर रखते हैं, सुबह मिश्रण लाल रंग में परिवर्तित होता है, उसे सिंदूर बनाया जाता है। जैसा है मधुमास यानी वसंत ऋतु, पावस यानी बरसात, पुष्प यानी फूल, टिटोले यानी मजाक, माथा यानी सिर, नतमस्तक होना यानी जिसका सिर झुका हुआ, खो जाना यानी लीन होना, पद यानी पैर, आस यानी आशा, चढ़ाना यानी अर्पित करना। इस तरह के समानार्थी शब्द इस कविता में दिए हुए हैं।